हेलो एवरीवन, आई एम डॉक्टर आनंद इन डॉक्टर आनंद सजेशन। आज जिस टॉपिक के बारे में हम बात करने वाले हैं वो बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है जो आजकल आप बहुत ज्यादा फेस कर रहे होंगे। उस टॉपिक का नाम है एलर्जिक राइनाइटिस। जैसा कि इसके नाम में है, राइन मीन्स नोज, आइटिस मीन्स इन्फ्लामेशन, नोज में इन्फ्लामेशन। तो उसके जो सिम्टम्स होते हैं दोस्तों वो उसी से ही रिलेटेड होते हैं। होता क्या है, मैं आपको इसका मैकेनिज्म बहुत शॉर्ट में समझा देती हूँ। होता क्या है, जब एलर्जेंस जिनसे आपको प्रॉब्लम है वो आपके नोज के थ्रू एंटर करते हैं आपके बॉडी में, तब आपकी बॉडी में आईजीई एंटीबॉडीज होते हैं जो उससे अटैच हो जाते हैं, जिसकी वजह से इन्फ्लामेटरी केमिकल रिलीज होता है सच एज हिस्टामिन। हिस्टामिन की वजह से आपको ईचिंग होना, नोज में आईज में ईचिंग होना और सारे सिम्टम्स दिखते हैं। इस केस को हम एलर्जिक राइनाइटिस कहते हैं। अब दोस्तों इसके कॉजेज क्या क्या हैं? इसके कॉजेज हम दो तरीके से समझेंगे। एक होता है जेनेटिक और एक होता है एनवायरमेंटल। जेनेटिक जो होता है दोस्तों वो फैमिली टू फैमिली होता है। जैसे मम्मी पापा को है तो बच्चों में होने के चांसेस हैं, ग्रैंड पेरेंट्स को है तो बच्चों में होने के चांसेस हैं, जो फैमिली टू फैमिली चलता है। दूसरा होता है एनवायरमेंटल। एनवायरमेंटल में भी 4-5 कॉजेज आते हैं जो कि एयरबॉर्न होते हैं। जैसे डस्ट हो गया, आप डस्ट के कांटेक्ट में आए तो आपको प्रॉब्लम हो गया। पॉलन ग्रेन्स हो गए। पॉलन ग्रेन्स जो होते हैं फूल के कण होते हैं जो बेसिकली सुबह सुबह 4:30, 5:30 के करीब बहुत ज्यादा एयर में होते हैं। उस वक्त आप बाहर निकलते हैं या आपके घर की खिड़की खुली हुई है तो उसके थ्रू अंदर आते हैं और आपको इरिटेट कर सकते हैं। और होता है एनिमल्स के हेयर। अगर आपके घर में कोई पेट है उसके हेयर से आपको एलर्जी हो सकती है। तो कुछ एलर्जन ऐसे होते हैं जो आपके आसपास है, जो एयर के थ्रू आपकी नोज में जाते हैं और एलर्जिक रिएक्शंस क्रिएट करते हैं। अब दोस्तों इसके मैं साइन एंड सिम्टम्स पे बात करूंगी। इसके साइन एंड सिम्टम्स जो हैं, बहुत ज्यादा स्नीजिंग होना, छींक आना, नाक में खुजली होना, नाक से पानी गिरना जो कि बेसिकली क्लियर ही होता है, चिपचिपा नहीं होता है, बहुत ज्यादा पानी बहता है। आपको नाक में बहुत खुजली महसूस होती है, इरिटेशन महसूस होती है, गले में इरिटेशन महसूस हो सकती है। साथ के साथ आपको आंखों में भी ईचिंग शुरू हो जाती है, आंखों के आसपास स्वेलिंग शुरू हो जाती है, आपको बहुत ज्यादा खुजली होती है, आंखों से पानी गिरता है। ये इसके कुछ कॉमन सिम्टम्स हैं जो आप फील करते हैं, जो आप महसूस करते हैं। अब ये किसी भी टाइम हो सकता है, किसी को सुबह सुबह होता है, किसी को डस्ट के कांटेक्ट में आने से ही होता है। और हाँ दोस्तों, ऐसा नहीं है कांटेक्ट में आने से आपको काफी टाइम बाद रिएक्शन आएगा। 1 मिनट के अंदर ही आपको स्नीजिंग शुरू हो जाएगी, आपकी नाक में खुजली शुरू हो जाएगी, आपके गले में इरिटेशन शुरू हो जाएगा, आपकी आंखों में ईचिंग शुरू हो जाएगी। किसी किसी की ये जो ईचिंग है, प्रॉब्लम्स है, ईयर में भी महसूस होती है नाक के साथ साथ, किसी को गले में भी महसूस होती है, किसी को साथ साथ बॉडी में भी ईचिंग होने लग जाती है। तो पर्सन टू पर्सन थोड़े बहुत सिम्टम्स ऊपर नीचे इसमें दिख सकते हैं। अब दोस्तों इसमें हमें करना क्या है, इसका हमें ट्रीटमेंट करना है। ट्रीटमेंट से पहले मैं आपको बताऊंगी इसका डायग्नोसिस कैसे होगा। देखिए, डायग्नोसिस जो होता है, डायग्नोसिस बेसिकली इसका सिम्टोमेटिक ही होता है। जब पेशेंट हमको आके बताता है कि जी सुबह सुबह मुझे ऐसे, मैं बाहर जाता हूँ वॉक करने तो मुझे ऐसा प्रॉब्लम होता है, तो हमें लगता है हाँ ये थोड़ा थोड़ा एलर्जिक राइनाइटिस के सिम्टम हमें बता रहा है। या फिर किसी को ऐसा लगता है कि आज मैं डस्ट में गया तो मुझे सडनली ईचिंग शुरू हो गई, नोज से पानी आना शुरू हो गया। तो बेसिकली सिम्टोमेटिक जो पेशेंट हमें बताता है सिम्टम्स, उसके बेसिस हम इसे डायग्नोज कर लेते हैं। सेकंड, हम इसका ब्लड टेस्ट भी करा लेते हैं जिसे आईजीई एंटीबॉडी टेस्ट कहते हैं, जो कि हमें ब्लड में रेज्ड दिखता है तो हमें आइडिया लग जाता है कि इसकी बॉडी में एलर्जिक रिएक्शंस कितनी ज्यादा हैं, कितनी कम है, किस लेवल पे चल रही हैं। अब दोस्तों मैं फाइनली इसके ट्रीटमेंट पे बात करूंगी। इसका जो ट्रीटमेंट है इसके कॉजेस पे डिपेंड करता है। होम्योपैथी में मैं फिर से आपको ये बताना चाहती हूँ कि बेस्ट होम्योपैथिक ट्रीटमेंट होता है जब हम पर्सनैलिटी मेडिसिन के साथ उसकी जो एक्यूट सिम्टम्स है उसको ऐड करके एक मेडिसिन निकालते हैं। जब हमें पेशेंट की पर्सनैलिटी पता लगती है प्लस उसके जो एक्यूट सिम्टम चल रहे हैं, जो उसके साथ दिक्कत चल रही है, उसे मिक्स करके जब हम उसको रेपर्टराइज करते हैं और एक मेडिसिन निकालते हैं, वो मेडिसिन एक्ट करती है। लेकिन कुछ कॉमन मेडिसिन हैं इसकी जो मैं आपको बताना चाहती हूँ, जिसे आप ले सकते हैं। अगर आपको आराम मिलता है तो बहुत अच्छी बात है, नहीं मिले तो आप कमेंट बॉक्स में मुझे लिखिएगा। मैं आपसे कुछ क्वेश्चंस पूछूंगी, आप मुझे उसका जवाब दे दीजिएगा, मैं आपको मेडिसिन का नाम बता दूंगी, जिससे आपको फ्यूचर में आराम मिल जाएगा। अब दोस्तों इसमें हमारे कुछ सिम्टम्स हैं जो मैं आपको बताना चाहूंगी।
एलर्जिक राइनाइटिस, जिसे हम हे फीवर भी कहते हैं, अगर उसके ट्रीटमेंट में हे फीवर में जो कि मेडिसिन हमारी होम्योपैथिक आती हैं, जो बेसिक मेडिसिन है वो मैं बताना चाहूंगी। आर्सेनिक है, लाइकोपोडियम है, नेट्राम्यूर है, सेबेडिला है, ट्यूबरकुलाइनम है, फॉस्फोरस है। दोस्तों ये मेडिसिन बहुत अच्छा एक्ट करती हैं, आप इन्हें लेके देख सकते हैं। अगर आपको डस्ट से प्रॉब्लम हो रहा है तो पोथोस बहुत अच्छी मेडिसिन है। पोथोस का टिंचर आता है, आप उसको 20-20 बूंद आधे गिलास पानी में डाल के लीजिए, आप बेटर फील करेंगे। अगर आपको अस्थमेटिक ब्रीदिंग के साथ एलर्जिक राइनाइटिस के सिम्टम्स आ रहे हैं, मतलब आपको छाती में वीजिंग हो रहा है, उसके साथ इसके सिम्टम्स आ रहे हैं, तो डल्का मारा, नेट्रम सल्फ, नक्स वोमिका, आर्सेनिक, ये मेडिसिन हैं जो आप ले सकते हैं, जो कि आपको बेटर फील करवाएंगे। अगर आपको ऑटम के मौसम में ऐसा दिक्कत होता है, ऑटम जब पतझड़ का मौसम आता है और आपको ऐसा प्रॉब्लम हो रहा है, तो आप सोराइनम और डल्कामारा ले सकते हैं, ये मेडिसिन आपको बेटर कर देंगी। अगर आपको ये हे फीवर, एलर्जिक राइनाइटिस बहुत क्रॉनिक हो गया है, क्रॉनिक मतलब 6 महीने से ज्यादा का हो गया है और बार बार हो रहा है, बहुत ज्यादा प्रॉब्लम क्रिएट कर रहा है, तो आप कार्सिनोसिन ले सकते हैं। कार्सिनोसिन इसकी फ्रीक्वेंसी को कम करेगा और आप बेटर फील करेंगे। अगर दुख की वजह से ये सिम्टम्स आपके अंदर आ रहे हैं, अगर आपको एक पर्टिकुलर कोई आज ग्रीफ हुआ है, उसकी वजह से सडनली आपको स्नीजिंग शुरू हो गया, राइनाइटिस के सिम्टम्स दिखने लग गए हैं, तो नेट्राम्यूर इज द मेडिसिन, ये आपको बेटर करेगी दोस्तों, नेट्राम्यूर। अगर ये पीरियोडिकल है, हर साल आपको दिखता है, हर साल एक ही मंथ में आपको दिखता है, सोराइनम इज द मेडिसिन, बैम्ब्यूसा इज द मेडिसिन। ये 2 मेडिसिन है दोस्तों जो आप लेंगे, आप बेटर फील करेंगे। अगर स्नीजिंग और एलर्जिक राइनाइटिस के सिम्टम्स के साथ साथ आपके कानों में भी खुजली हो रही है, आप कानों के सिम्टम्स भी दे रहे हैं, तो एगेरिकस मस इज द मेडिसिन। अगर एलर्जिक राइनाइटिस के साथ आपकी आंखों में बहुत ज्यादा जलन हो रही है, आपके नाक से भी पानी आ रहा है, आपकी आंखों में जलन भी बहुत ज्यादा हो रही है, तो रेननकुलस बल्बोसस इज द मेडिसिन। अब दोस्तों इसका जो मेन एक सिम्टम है वो है स्नीजिंग। स्नीजिंग पे भी हम बहुत सारी मेडिसिन है हमारी, उसके बेसिस पे भी आप मेडिसिन लेंगे तो आप बेटर फील करेंगे। जब आप सोकर उठते हैं, जब सुबह सुबह आपकी आंख खुलती है, आप सोकर उठते हैं, उस वक्त सडनली आपको स्नीजिंग शुरू हो जाती है, अमोनियम कार्ब इज द मेडिसिन। अगर रात को सोते आपकी नाक बंद हो जाती है, अमोनियम कार्ब इज द मेडिसिन। अगर आपको सडनली फेस पे हवा लगे या बॉडी में हवा लगे और आपको स्नीजिंग शुरू हो जाए, जरूरी नहीं है ठंडी या गर्म, बस आपको हवा लगे, तो नाइट्रिक एसिड इज द मेडिसिन। अब यह मेडिसिन बहुत इंपॉर्टेंट है दोस्तों, ये बेसिकली टीचर्स के लिए है जो चौक से लिखते हैं, तो नाक के थ्रू उनके अंदर चौक चला जाता है, उनको सडनली स्नीजिंग और रीचिंग शुरू हो जाता है, तो उनके लिए मेडिसिन है नेट्रम फॉस। अगर फ्लावर्स को सूंघकर आपको स्नीजिंग शुरू होती है, फ्लावर्स की स्मेल से आपको स्नीजिंग शुरू होता है, सेबेडिला इज द मेडिसिन। अगर आपको लगातार स्नीजिंग होती ही जा रही है, आपकी छींकें बंद ही नहीं हो रही हैं, आपको बार बार छींकें आती ही जा रही, 2-3 मिनट तक वो बंद ही नहीं हो रही हैं, आर्सेनिक, कार्बोवेज, सल्फर, मक्सॉल, नक्स वोमिका, पल्सिटिला आर द मेडिसिन। आप इसमें से मेडिसिन ट्राई कर सकते हैं दोस्तों। अगर परफ्यूम की खुशबू से आपको स्नीजिंग होती है, किसी और ने लगाया है या आपने लगाया और आपको स्नीजिंग शुरू हो जाती है, फॉस्फोरस इज द मेडिसिन। अगर सोते सोते आपको स्नीजिंग महसूस होती है, आप सोते सोते छींकना शुरू कर देते हैं, पल्सिटिला, अमोनियम म्यूर, नाइट्रिक एसिड इज द मेडिसिन। अगर थोड़े से भी टेम्परेचर चेंज होने से आपको स्नीजिंग होती है, तो दोस्तों रूमैक्स इज द मेडिसिन। अगर अनकवरिंग से आपको स्नीजिंग हो रही है, या तो आप कपड़े बदल रहे हैं उस वक्त हो रही है, या आपने चद्दर ओढ़ा हुआ है, चद्दर हट गया तो आपको स्नीजिंग शुरू हो जाती है, हेपर सल्फ इज द मेडिसिन। अगर आपको गर्म कमरे में स्नीजिंग शुरू हो जाती है, ठंडे कमरे में नहीं है लेकिन गर्म कमरे में अगर आपको स्नीजिंग शुरू हो जाती है, तो पल्सिटिला इज द मेडिसिन। अगर ठंडी हवा से आपको स्नीजिंग होती है, जब आप बाहर जाते हैं, घर में भी आपको सडनली ठंडी हवा लगती है और आपको स्नीजिंग शुरू हो जाती है, हेपर सल्फ इज द मेडिसिन। दोस्तों मैं फिर से आपको बताना चाहूंगी कि ये मैंने आपको स्पेसिफिक एक्यूट मेडिसिन बताई हैं जो हमारी अवेलेबल है, लेकिन फिर भी एक प्रॉपर केस टेकिंग के बाद जो मेडिसिन निकल के आती है वो ज्यादा आराम देती है। ये आप लेके देख लीजिए, अगर आपको बेटर फील होता है अपने सिम्टम्स के हिसाब से लीजिएगा,
अगर आपको बेटर फील होता है बहुत अच्छी बात है। अगर आपको नहीं लगता कि आप बेटर हैं तो प्लीज मुझे कमेंट बॉक्स में अपनी प्रॉब्लम्स के बारे में बताइए। मैं आपको आंसर जरूर करूंगी, मेडिसिन का नाम जरूर बताऊंगी। आशा करती हूँ आप मेरे आज की वीडियो से संतुष्ट होंगे। हैव अ गुड डे। थैंक यू।